अस्सलामुअलैकुम गाइज़, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। तो गाइज़ इस वीडियो में हम एक मिशन कंप्लीट करने वाले हैं। 100 आरपी पॉइंट का मिशन है जिसका नाम है एलिमिनेट 10 एनिमी विद एस्यूल्ट राइफल इन पुचिंकी एरेंगल इन क्लासिक मोड फ्रेंड बूस्ट है ये। फिर गाइस तो फ्रेंड बूस्ट का मतलब ये है कि आप किसी दोस्त के साथ भी अगर खेलेंगे, अगर वो एनिमी को किल करेगा तो आपको एस्यूल्ट राइफल से किल करेगा तो आपका काउंट हो जाएगा। तो गाइस इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए आपने एरेंगल लगा देनी है और रिकमेंडेड करूँगा कि स्क्वाड में ही खेलें और फ्रेंड के साथ खेलें तो इजीली आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो गाइस मैच स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एस्यूल्ट राइफल की लिस्ट बताता हूँ कि कौन सी गन उसमें शामिल है, तो उससे आपने एनिमी को किल करना है। एआर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये सारी गनें मिल जाएंगी। इससे आपने पुचिंकी में एनिमी को किल करना है तो आपका काउंट होगा, वरना अगर किसी और से करेंगे तो आपका काउंट नहीं होगा। ये एआर देख रहे हैं, इसमें एकेएम भी आ जाता है, बैरल भी आ जाता है, M4 भी, स्कारल भी वगैरह वगैरह। ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं इन ये वाली गन पिक करनी है, इनसे ही आपने एनिमी को किल करना है तो आपका काउंट होगा, वरना नहीं होगा। गाइस मैच स्टार्ट करने के बाद आपने पुचिंकी में लैंड करना है। तो पुचिंकी में लैंड करने के बाद आपने जो लिस्ट मैंने आपको बताई है M4 एकेएम बैरल वगैरह, इनसे इन गनों से आपने एनिमी को किल करना है। 10 एनिमी को किल करना है तो आपका मिशन कंप्लीट होगा।